डे 2 ऑफ बिल्डिंग माई ऑन ब्रांड इन नेक्स्ट 30 डेज। जैसे कि लास्ट वीडियो में मैंने आप सबसे सजेशंस लिंक मेरे एक प्रोडक्शन स्पेस रिक्वायर्ड है, आप लोगों ने बहुत से मशवरे दिए जिसके लिए आप सबका बहुत शुक्रिया। वीडियो थोड़ी लेट हुई जिसकी वजह यह है कि आपका भाई बहुत सस्ता है। खैर हमने 2 शॉप्स को रेंट आउट किया, फाइनल किया। 2 शॉप्स में से एक में हम अपनी प्रोडक्शन फैसिलिटी बनाएंगे, दूसरी शॉप को हम अपनी कंटेंट क्रिएशन और ऑफिस के बाकी मामला के लिए यूज़ करेंगे। ये 2 शॉप्स अभी बिल्कुल ब्लैंक हैं, द वेरी फर्स्ट टाइम रेंट आउट हो रही हैं। वंस अगेन मुझे आप सबकी सजेशंस चाहिए कि मैं इनको किस तरह डिज़ाइन करूँ कि मैं इसमें अपने तमाम जो मामलात हैं, प्रोडक्शन, अपनी मशीनरी, अपनी कंटेंट क्रिएशन और ऑफिस के बाकी जो मामलात हैं, वीडियो, प्रोडक्ट, फोटोशूट, इन सब चीज़ों को मैनेज कर सकूँ। इंशाल्लाह वीडियोज़ जो हैं टाइम पे आती रहेंगी। आप सबका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।